दर्तन बड़ खबर पुणी आसुची राज्य को महाविपद पुणी आसुची बड़ भयंकर बात्या पछकु पछकु दुईटी लघुचाप उत्तर अंडमान सागर में सृष्टि है घूर्णिबलय दक्षिण ओडिशा रे प्रबल अति प्रबल वर्षार संभावना एपटे राज्य को डराइलाणी शीत 2 दिन है थराउची शीत आगक बढ़ शीतर परिमाण थरिब सारा ओडिशा। हेलो फ्रेंड्स मु सत्य आपण देखुचंती नरसिम्हा क्रिएशन स्पेशल याकु नै संपूर्ण डिटेल्स इन्फॉर्मेशन जानिबा ता पूर्व वीडियो को लाइक करंतु जदि पारछंती आपनकर सांग साथी मानको वीडियोटी को शेयर करनियतु जदि फ्रेंड्स आपण माने हमर ए चैनल ले नुवा ही वीडियो देखुचंती पूर्व केबे भी हमर ए चैनल को सब्सक्राइब करंती तबे निहाती चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखरे आस्तुवा बेल आइकन को बज रखतांतु। तबे उत्तर अंडमान सागर और संलग्न अंचल रे सृष्टि ला घूर्णिबलय आगामी 4 दिन जाय यार प्रभाव रहिबो। यार प्रभाव में उत्तर अंडमान सागर पूर्व केन्द्रीय बंगोपसागर संलग्न दक्षिण पूर्व बंगोपसागर में खंड खंड मेघ घनीभूत हो अंडमान निकोबर द्वीप मध्यमरू प्रबल वर्षा होवार संभावना रही पूर्वानुमान कर भारतीय पाणीपाग विभाग। तेबे अमेरिकार पाणीपाग संस्था एक्यू वेदर पाणीपाग विज्ञानी जासन निकोलस पूर्वानुमान कर अंडमान और निकोबर द्वीप एक लघुचाप सृष्टि हो तेबे यह प्रभावहीन रहिबो कि परे यह शक्तिशाली हेबो ता परवर्ती मुहूर्त में स्पष्ट जना पड़िबो। तेबे एपटे दक्षिण ओडिशा रे मध्यमरू प्रबल वर्षा होवार संभावना रही अन्यपटे डिसेम्बर 5 तारिख बेलू बंगोपसागर आउ एक लघुचाप क्षेत्र सृष्टि होवार संभावना रही ता पूर्व आसंता सप्ताह दक्षिण चाइना सागर रे एक डिप्रेशन किंबा सामुद्रिक झड़ सृष्टि हेबो। तेबे सामुद्रिक झड़ बा बात्यार अवशिष्टांश डिसेम्बर 3 किंबा 4 तारिख में अंडमान सागर रे एक घूर्णिबलय आकार में प्रवेश करिबो। परवर्ती समय यार प्रभाव में एक लघुचाप सृष्टि होगा सह बंगोपसागर आड़ को बढ़िबो बोली जासन निकोलस पूर्वानुमान करिसेंती। तेबे एने भारतीय पाणीपाग विभाग पक्षरु पूर्वानुमान करा जाय नथिले मध्य परवर्ती मुहूर्त में यह स्पष्ट सूचना मिल पारे बोली कहा जाउछि। आउ सेपटे डराउछि राज्य को शीत राज्य में शीतर लहरी जारी रही 19 स्थान में 15 डिग्री तले तापमात्रा राज्य में शीतर लहरी 19 स्थान में तापमात्रा 15 डिग्री तले रही सुंदरगढ़ जिलार किरोई सबुठारु ठंडा स्थान पलटिছে एठारे तापमात्रा 9.5 डिग्री रेकर्ड करा जाइছে। सेहीपरि जी उदयगिरी रे 10 डिग्री फुलबाणी रे 10.5 डिग्री झारसुगुड़ा रे 11.2 डिग्री केन्दुझर रे 11.4 डिग्री कोरापुट रे 12.5 डिग्री बलांगीर रे 13.6 डिग्री केन्द्रापड़ा रे 14 डिग्री बारिपदा रे 14 डिग्री भुवनेश्वर रे 14.5 डिग्री कटक रे 15 डिग्री तापमात्रा रेकर्ड होइछे। तेबे आगक आउरी ठंडा अनुभूत हेबो बोली आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षरु सूचना दिया जाइछे। तेबे राज्य रे गतकाली आकाश निर्मल रहिथिला पाग मुख्यतः खराटिया रहिथिला एवं सकाळ सकाळ विभिन्न स्थान में हालकारु मध्यम धरणर कुहुड़ी मध्य पड़िथिला। तेबे आगक मध्य कुहुड़ी भयंकर रूप धारण करी बोली कहा जाउछे। विशेषकर कलाहांडी कंधमाल बलांगीर और गजपति जिले में भयंकर कुहुड़ी पड़िथिला। आसंता काली मध्य एही 4टी जिले में कुहुड़ी पड़िबा सह दिन राज्य में पाग मुख्यतः सुखिला और मेघुआ रहिबो। दिन 12टा पर्यंत कुहुड़ी दृश्यमान हेबो एणु गाड़ी मोटर चालकों को सतर्क सूचना जारी कर जाइछे। तबे एथिला वर्तमान बड़ खबर पाणीपाग को नहीं आगक नुआ अपडेट पाई आम चैनल सहित जोड़ी रहंतु। तो फ्रेंड्स पुणी देखाबो आउ एक नुआ वीडियो रे से पर्यंत मु रहिली जय जगन्नाथ।